शार्लेट, तुम्हारे सामने $10,000 और स्टेक का ढेर रखा है। तुम पहले जिस चीज को छुओगी वही तुम्हारे पेरेंट्स को मिलेगा। रेडी, गो। जाओ पैसे उठाओ गर्ल, जाओ। इसे छूना होगा। जाओ पैसे, उठाओ। पैसे, पैसे। पैसे उठाओ। ओह, ये तो बहकना मत, ये क्या कर रही हो? इससे तो ज़ूमीज़ आ रहे हैं। वो ओके। ओके, अब फोकस करो और पैसे उठाओ, जाओ। हाँ, उठाओ, पैसे उठाओ, जाओ। हाँ। इसने छू लिया, इसने छू लिया। अच्छा, ये घर का किराया दे रही है। अगर अपने डॉग के साथ ये